अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट आदिल और आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम रेफ्रिजरेटर, डीप फ्रीज़र और वाटर कूलर के पार्ट नंबर 4 के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों अगर आपने पार्ट नंबर 1 से लेकर 3 तक अभी तक नहीं देखा तो इस वीडियो के नीचे दोस्तों मैं आपको उन वीडियोस के लिंक्स दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप वो भी जाकर देख लें ताकि दोस्तों आपको इस कोर्स की मुकम्मल समझ आ जाए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम पार्ट नंबर 4 के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस वीडियो पर पहली बार आ रहे हैं या चैनल पर न्यू हैं तो इस वीडियो के नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ मिलेगा, आपने उस पर क्लिक कर देना है और साथ दोस्तों बेल आइकन भी होगा, आपने उसको भी प्रेस कर देना है ताकि मेरी जो भी दोस्तों न्यू वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी तो दोस्तों हमारा जो पार्ट नंबर 4 है वो है कंप्रेसर नहीं चलता। तो दोस्तों कंप्रेसर क्यों नहीं चलता, इसकी काफ़ी वजूहत हो सकती हैं जो आपने स्टेप बाय स्टेप चेक करनी है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि क्या क्या फॉल्ट इसके हो सकते हैं। तो दोस्तों पॉइंट नंबर हमारा 1 है पावर सप्लाई का ना होना। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपने क्या करना है, सप्लाई को चेक करना है, बिजली को चेक करना है, आपकी जो वाटर की बिजली है वो आ रही है कि नहीं, या मीटर से आपकी हो सकता है ख़राब हो, या जो प्लग है सॉकेट है वो हो सकता है जल गई हो, या उसके पीछे जो वायर है वो जल सकती है। तो आपने दोस्तों मीटर से सप्लाई को चेक करना है, अगर नहीं है तो उसको आप ठीक करें। ठीक हो गया। उसके बाद दोस्तों अगर आपकी सप्लाई ठीक है आ रही है तो पॉइंट नंबर 2 आपने दोस्तों क्या करना है, यूनिट की वायरिंग में फॉल्ट आना। तो दोस्तों पॉइंट नंबर इसका 2 हो सकता है यूनिट की वायरिंग में फॉल्ट आना। तो आपने दोस्तों वायरिंग को चेक करना है। तो हो सकता है दोस्तों काफ़ी दफ़ा ऐसा होता है कि जो थर्मोस्टेट है उससे भी जो वायर है वो निकल जाती है, या इसके अलावा वायर कोई जल जाती है, या कंप्रेसर के करीब कोई वायर जल जाती है, तो इससे भी जो आपका यूनिट है वो नहीं चलता। तो इसलिए दोस्तों आपने वायरिंग को भी चेक करना है। आपने दोस्तों इसके लिए चेक करने के लिए आप डायरेक्ट लीड लगाकर कंप्रेसर को चला लें, अगर चल पड़ता है तो आपकी वायरिंग फिर ख़राब है। तो इससे दोस्तों आप जो इस फॉल्ट को ट्रेस कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों हमारा जो पॉइंट नंबर 3 है प्लग का ख़राब होना। दोस्तों बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है जो प्लग के अंदर वायर होती है वो निकल जाती है और हम और चीज़ों को चेक कर रहे होते हैं। तो दोस्तों आपने तीसरे नंबर पर इस चीज़ को चेक करना है, नहीं तो आप दूसरी जो वायर है वो लगा लें, तो इससे आपको जो है आइडिया हो जाएगा। ठीक हो गया। उसके बाद दोस्तों हमारा जो पॉइंट नंबर 4 है ओवरलोड का ख़राब होना। तो ओवरलोड भी दोस्तों बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है, बाज़ दफ़ा हाई वोल्टेज आते हैं वो जो है जल जाती है, या ट्रिप बार बार कर रही होती है कमज़ोर होने की वजह से। तो दोस्तों आपने या उसके जो पॉइंट है वो भी जल जाते हैं, तो आपने ओवरलोड को भी चेक कर लेना है। नेक्स्ट दोस्तों हमारा जो पॉइंट नंबर 5 है रिले का ख़राब होना। तो दोस्तों रिले को भी आपने चेक करना है, ये कॉमन चीज़ें होती हैं जो सबसे ज़्यादा ख़राब होती हैं। तो काफ़ी दफ़ा दोस्तों रिले भी ख़राब हो जाती है, उसका जो पॉइंट है या उसके अंदर जो ख़राबी आ जाती है तो वो काम नहीं कर रही होती। तो आपने रिले को भी चेंज करके देख लेना है, अगर चल पड़ता है तो आप रिले को जो है न्यू इंस्टॉल कर लें। उसके बाद दोस्तों हमारा जो पॉइंट नंबर 6 है थर्मोस्टेट का ख़राब होना। तो थर्मोस्टेट भी अगर दोस्तों आपका ख़राब हो जाता है तो तब भी आपका कंप्रेसर नहीं चलता, क्योंकि दोस्तों जो कंप्रेसर की कॉमन पर जो वायर आ रही होती है वो जो थर्मोस्टेट से आ रही होती है। तो आपने दोस्तों थर्मोस्टेट को भी चेक करना है। तो थर्मोस्टेट को चेक करने के लिए दोस्तों आप मीटर का यूज़ कर सकते हैं, या इसके अलावा कंप्रेसर को आप डायरेक्ट चला लें, अगर चलता है तो आप फिर जो है थर्मोस्टेट को चेंज कर दें। नेक्स्ट दोस्तों हमारा जो पॉइंट नंबर 7 है कंप्रेसर का जाम होना। तो दोस्तों सारी चीज़ें ठीक भी होती हैं, लेकिन बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कंप्रेसर आपका जाम हो जाता है। काफ़ी चीज़ें आप चेंज भी कर लेते हैं, ओवरलोड भी लगा लेते हैं, इसके अलावा रिले भी यूज़ कर लेते हैं, लेकिन फिर भी आपका कंप्रेसर नहीं चलता। तो उसको दोस्तों चलाने के लिए फिर आप क्या करें, कैपेसिटर का यूज़ कर लें, जो स्टार्टिंग कैपेसिटर जिसको आधी का कैपेसिटर बोलते हैं, तो आप उसको यूज़ कर लें। तो उसका दोस्तों आप एक झटका दें तो आपका कंप्रेसर चल पड़ेगा। ठीक हो गया। नेक्स्ट दोस्तों हमारा जो पॉइंट नंबर 8 है कंप्रेसर का ख़राब होना।
ना। तो इसके बाद दोस्तों यही हाल है कि कंप्रेसर ख़राब होगा तभी कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हो रहा। जो उसके अंदर दोस्तों वाइंडिंग होती है वो ख़राब हो चुकी होती है, उसके जो अंदर रनिंग या स्टार्टिंग वाइंडिंग होती है उसमें या वो कमज़ोर हो जाती है, जिसकी वजह से वो लोड नहीं चला पाती, तो इसलिए वो ख़राब हो जाती है। तो इसलिए दोस्तों आप कंप्रेसर को चेंज कर दें। इस वीडियो में दोस्तों हमने पार्ट नंबर 4 के बारे में जाना। तो नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हम पार्ट नंबर 5 के बारे में बात करेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।